ये गोरे गोरे का, ये तीखी तीखी नजरें, ये हिरनी जैसी चाल, देखा जो तुझे जानम हुआ है बुरा। तुमसे प्यार कर लिया, प्यार का इकरार, अब तुम ही कहो हम कैसे जिए बिन तेरे यार। और अब हम सुनेंगे राजा मूवी का एक सॉन्ग, और स्पीकर हमारे पास एक ही है, तो पहले मैं आपको सुनवाऊंगा लेफ़्ट स्पीकर की साउंड, और फिर आपको सुनवाऊंगा राइट स्पीकर की साउंड, और बीच में थोड़ी देर के लिए साउंड बंद हो जाएगी क्योंकि मैं उस समय इनपुट चेंज करूंगा। और आप देखना दोनों चैनल में साउंड एकदम अच्छे से आ रही है और बिल्कुल बराबर आ रही है। बिना पायल के ही बजे घुंघरू, बिना पायल के ही बजे घुंघरू। और अब इस समय में ये हमारा जो प्री का आउटपुट है, पहले लेफ़्ट का था, अब मैं राइट वाला लगा दिया मैंने प्री का आउटपुट। एम्पलीफायर की वॉल्यूम सेम है।